मैं पहले आपको ट्रैक्टर की सिचुएशन दिखाऊं। ट्रैक्टर देखें, बिल्कुल सही सिचुएशन ये इसकी आप लोग देख रहे हैं, लोग काफ़ी अच्छी है। ट्रैक्टर बिल्कुल फिट है, मैसी है। 140 लोग काफ़ी बेहतर है, टायर भी ठीक है, इसके भी टायर काफ़ी ज़बरदस्त हैं। देखते हैं भराई के बाद। देखें जी, इसके टायर वगैरह भी ठीक है। ये गाजी न्यू हॉलैंड है। हाइड्रोलिक सिस्टम भी बहुत अच्छा है। मैं आपको अगर इस ट्रैक्टर की स्पेसिफ़िकेशन की तरफ जाऊं तो ये मैसी 240 2005 मॉडल है। आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त। ये लुक तो काफ़ी अच्छी है जनाब। देखें जी, ये भाई ने खुद संभाल के रखा हुआ है। 2005 मॉडल है। आपको वेदर की कंडीशन दिखाऊं तो वेदर काफ़ी क्लाउडी है। वीडियो ये ट्राली लोड हो चुकी है। देखें, जगह बहुत सॉफ्ट है। देखें, असल ये है कि यहाँ पे जो है ना काफ़ी ज़्यादा नरम जगह है, हल्का एरिया है ना, इसीलिए तो कोशिश की उन्होंने स्ट्रगल की, लेकिन फिर भी थोड़ा सा स्टक हो चुका है। बस थोड़ा सा ज़ोर लगाना पड़ेगा, ये निकल जाएगा आसानी से। डाल चुकी है, देखें जी। यहाँ पे जितने भी ट्रैक्टर आ रहे हैं
वो यहीं पर स्टक हो रहे हैं क्योंकि जगह बहुत नरम है ना, इसलिए।